ले लेंगे ना वो वीडियो। ये अपना नर्वस सिस्टम है, नॉर्मल ब्लड फ्लो हो रहा है, ठीक है। देखिए हार्ट में भी ब्लड फ्लो हो रहा है क्योंकि सारे वर्टिब्रा प्रॉपर है। अब क्या हुआ, T2 बाहर निकल गया। अब क्या हो गया, धीरे धीरे हार्ट के ऊपर लोड आना शुरू हुआ और हार्ट पे सर्कुलेशन कम हो गया। अब जो फंक्शन है हार्ट का वो प्रॉपर काम नहीं करेगा, तो आपको हार्ट पल्पिटेशन या सांस फूलना, अपना ये क्या बोलते हैं, हार्ट में पेन आना, एंजाइना इफेक्ट आएगा, वो प्रॉब्लम शुरू हो जाएगा। जैसे भी ये कायोप्रेक्टर उसको सेट कर रहा है, बोन को अंदर डाल दे रहा है इस तरह से। जैसे अंदर डाला सर्कुलेशन प्रॉपर हो गया, तो जहाँ पे ब्लड का सप्लाई कम हो रहा था अब वो फ्लो हो गया, बढ़ गया। तो कल किसी ने मुझसे क्वेश्चन पूछा था कि हार्ट, तो इस तरह से जब आप पैरों